नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज वर्ल्ड इंडिया और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। देश भर में रंगों का त्योहार होली बहुत धूमधाम के साथ मनाया जाता है। सिनेमा से जुड़े लोग भी अपने अंदाज में होली मनाते हैं। हालांकि कोरोना वायरस की वजह से होली का रंग पिछले 2 सालों से फीका रहा, पर इस त्योहार को बॉलीवुड सेलेब्स अपने ही अंदाज में सेलिब्रेट करते हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपके चहेते होली के त्योहार को कैसे सेलिब्रेट करते हैं। शानदार पार्टियों के लिए जाने जाते थे राज कपूर। राज कपूर को उनकी शानदार पार्टियों के लिए जाना जाता था। हर साल वे अपने बनाए आरके स्टूडियो में होली का त्योहार मनाते थे। आरके स्टूडियो की होली का कोई जवाब ही नहीं था। अमिताभ बच्चन फिल्म के गीत होली के रंग को करते थे गाढ़ा। बॉलीवुड महानायक अमिताभ बच्चन की फिल्मों के गीत भी होली के रंग को गाढ़ा करते हैं। बॉलीवुड के स्क्रीन पर बिग बी ने खूब होली खेली है, चाहे वो फिल्म सिलसिला हो या फिर बागवान। गंगा किनारे वाले अमिताभ को होली खेलने में बहुत मजा आता है। फिल्मी पर्दे पर जमकर होली खेलने वाले अमिताभ रियल लाइफ में भी खूब होली खेलते हैं। अमिताभ बच्चन की होली पार्टी भी काफी फेमस रही। अमिताभ बच्चन के यहाँ गुलाल और भांग का रंग होता था। गीतकार समीर अंजान ने कहा कि अमिताभ बच्चन के यहाँ बहुत धमाल होता था, वे सबको अटेंड करते थे। रंग गुलाल और भांग का रंग भी होता था। संस्कारों के साथ इज्जत और प्यार से होली यहाँ खेली जाती थी। यशराज स्टूडियो में होती थी होली पार्टी। उस दौर में फिल्मकार यश चोपड़ा होली पार्टी यशराज स्टूडियो में किया करते थे। फिल्म मेकर सुभाष घई पहले अपने मन आइलैंड वाले बंगले पर होली पार्टी किया करते थे। शबाना आजमी और जावेद अख्तर भी लंबे समय से होली पार्टी थ्रो करते आ रहे हैं। शबाना के पिता कैफी आजमी ये ट्रेडिशन शुरू कर चुके हैं। जाने माने फिल्म लेखक और निर्देशक रूमी जाफरी ने बताया कि जब मैं मुंबई आया था तो सबसे पहले होली यश चोपड़ा के यशराज स्टूडियो में अटेंड की थी। वो फंक्शन मुझे आज तक याद है। सबसे ज्यादा मैंने हैरान करने वाला जो था वो कथक क्वीन सितारा देवी को देखकर हैरान रह गया था। होली के दिन एनर्जेटिक डांस देखकर बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मजेदार होली ये समझ में आ रही थी। बहुत ही सुंदर, बहुत ही ग्रेसफुल तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया। क्या ग्रेट पर्सनैलिटी वो थे। उसके बाद सुभाष घई के मर्ड आइलैंड पर होली अटेंड की गई थी, जिसके आज भी यादगार किस्से लोगों को याद रहते हैं। खाई के पान पर अमिताभ बच्चन लगातार डांस करते थे। बॉलीवुड में सबसे ज्यादा गीत लिखकर गिनीज बुक रिकॉर्ड होल्डर गीतकार समीर अंजान ने कहा है कि मैं बनारस से हूँ, बनारस की होली तो दुनिया भर में मशहूर है। मुंबई में अमिताभ की होली पार्टी में जाने का मौका मुझे मिला। वहाँ जब जब पार्टी में हम गए वहाँ खूब इंजॉय किया। होली के रंगों का और प्रेम का त्यौहार होली लगातार हम अमिताभ बच्चन के साथ ही खेलते हुए नजर आते थे। शाहरुख खान दोस्तों के साथ जमकर होली खेलते हैं। बॉलीवुड के किंग खान यानी कि शाहरुख खान भी अपने दोस्तों के साथ जमकर होली मनाते हैं। हर बार वो अपने दोस्तों और परिवार के साथ खेली गई होली की कई तस्वीरें भी साझा करते हैं, जिसमें अपनी पत्नी गौरी खान के साथ होली का खूब मजा लेते हैं। शाहरुख खान और गौरी खान सालों से होली पार्टी देते आ रहे हैं। शुरू में शाहरुख खान की होली पार्टी में पानी का इस्तेमाल होता था, लेकिन बाद में कपल पार्टी में मोगरा के फूलों से गेस्ट का स्वागत करने लगे। एकता कपूर भी होली पार्टी देती हैं। उनकी इस पार्टी में टीवी इंडस्ट्री से कई बड़े सितारे पहुंचते हैं। वहीं अगर अक्षय कुमार की बात की जाए तो अक्षय कुमार का नाम भी उन सेलेब्स में शामिल है जो होली के दिन खूब मस्ती करते हैं। ये बात है कि होली खेलने के साथ साथ वो ठंडाई खुद ही बनाते हैं। सबसे खास ये है सिर्फ बॉलीवुड फिल्म नहीं बल्कि रियल लाइफ में भी जमकर वो होली खेलते हुए दिखाई देते हैं। कुर्ता फाड़ होली खेलते हैं सलमान खान। बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान हर त्योहार को जमकर एंजॉय करते हैं। बजरंगी भाईजान शर्टलेस होकर होली खेलते हैं। सलमान खान की तस्वीर देखकर तो लगता है कि सलमान कुर्ता फाड़ होली खेलने में ज्यादा विश्वास रखते हैं। वो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ इस त्योहार को मनाते हैं। वहीं इसके अलावा और भी कई स्टार्स हैं जो होली खेलने से पीछे नहीं हटते। बॉलीवुड के कई स्टार ऐसे हैं जो किसी अभिनेता या अभिनेत्री से होली खेलने में पीछे नहीं है। चॉकलेटी लुक एक्टर वरुण धवन, थक द गर्ल माधुरी दीक्षित, लोकप्रिय आइटम नंबर दिलबर दिलबर से मशहूर नौरा फतेही, अजय देवगन उनकी पत्नी काजोल और तनिषा मुखर्जी, प्रियंका चोपड़ा सहित कई स्टार जमकर होली खेलते हैं। होली पर मिलने जुलने की खत्म हो रही परंपरा, गीतकार समीर अंजान ने बताया कि होली गले लगाने का त्यौहार है, लेकिन धीरे धीरे मिलने जुलने की परंपरा अब खत्म हो रही है। दो गाने ऐसे मिल गए जिसने होली के रंग से मेरी कलम को जोड़ दिया। होली खेले रघुवीरा और लेट्स प्ले होली दोनों ही लोगों की जुबा पर चढ़ गए हैं, और ऐसी कोई होली पार्टी नहीं है जिसमें इन दोनों गानों को ना बजाया जाता हो। न्यूज वर्ल्ड इंडिया की तरफ से भी आप सभी को होली की ढेर शुभकामनाएं।